व्हीकल्स कार यहाँ पे छुपे हुए हैं। चलो चलो देखते हैं कौन कौन सी कार है। चलो चलो देखते हैं। अरे वाह, ये देखो क्या है बच्चों, ये तो डक है। ये देखो डक मिल गया। चलो चलो इस डक को हम यहाँ पर रखते हैं और चलती हूँ और सारे व्हीकल्स को ढूंढने, देखते हैं कहाँ पे छुपे हुए हैं। चलो चलो देखते हैं कहाँ पे हैं। अरे वाह, ये देखो क्या है, इसको भी बाहर निकालते हैं। ये देखो बच्चों, ये तो स्कॉर्पियो है। चलो चलो इस स्कॉर्पियो को भी हम यहाँ पर रखते हैं और चलते हैं ऑटोस को ढूंढने। चलो चलो देखते हैं ऑटोस कहाँ पे छुपे हुए हैं। चलो चलो देखते हैं कहाँ पे हैं। अरे वाह, ये देखो क्या है, ये तो ट्रैक्टर ट्रॉली है। ये देखो हमें ट्रैक्टर ट्रॉली मिल गया। चलो चलो इस ट्रैक्टर ट्रॉली को भी हम यहाँ पर रखते हैं और चलते ऑटोस को ढूंढने। चलो चलो हम ऑटोस को ढूंढने चलते हैं बच्चों। चलो चलो ढूंढते हैं, देखते हैं कहाँ पे टॉस छुपे हुए हैं। चलो चलो देखते हैं कहाँ पे हैं। अरे वाह, ये देखो बच्चों क्या है, ये देखो ये तो रेसिंग कार है। चलो चलो इस रेसिंग कार को भी हम यहाँ पर रखते हैं और चलते हैं और टॉसों को ढूंढने। ये देखो हमने कितने सारे टॉसों को ढूंढ लिया। चलो चलो भी और टॉसों को ढूंढते हैं, देखते हैं कहाँ पे छुपे हुए हैं। चलो चलो देखते हैं बच्चों कहाँ पे हैं। अरे वाह, ये देखो क्या है, ये तो डायनासोर वाली कार है। चलो चलो इसको भी हम यहाँ पर रखते हैं। वाह, ये देखो बच्चों। चलो चलो अभी ऑटोसों को ढूंढने चलते हैं। चलो चलो ऑटोसों को ढूंढते हैं, देखते हैं कहाँ पे छुपे हुए हैं। चलो चलो देखते हैं बच्चों कहाँ पे हैं। अरे वाह, ये देखो क्या है। चलो चलो इसको बाहर निकालते, देखते क्या है। चलो चलो निकल जाओ, बाहर निकल जाओ। वाह, ये देखो डॉगी। चलो चलो इस डॉगी को भी हम यहाँ पर रखते हैं और चलते हैं और सारे व्हीकल्स को ढूंढने। चलो चलो देखते हैं कहाँ पे हैं, कहाँ पे हैं टॉस। चलो देखते हैं बच्चों। चलो चलो ढूंढते हैं ऑटो है कहाँ पे हैं। चलो चलो देखते हैं कहाँ पे हैं। अरे ये देखो क्या है। चलो चलो इसको बाहर निकालते हैं। अरे वाह, ये देखो फनी है, फनी रेसिंग कार। चलो चलो इसको भी हम यहाँ पर रखते हैं। वाह, ये देखो फनी रेसिंग कार चला गया, मिल गया हमें। चलो चलो और देखते हैं ऑटोस कहाँ पे छुपे हुए हैं। चलो चलो देखते हैं कहाँ पे हैं। अरे वाह, ये देखो बच्चों क्या है, ये देखो ये तो ट्रैक्टर ट्रॉली है। वाह, ये देखो हमें ट्रैक्टर ट्रॉली मिल गया, इसको भी हम यहाँ पे रखते हैं और चलते हैं ऑटोस को ढूंढने। चलो चलो ऑटोस को ढूंढते हैं, देखते हैं बच्चों कहाँ पे छुपे हुए हैं। चलो देखते हैं। अरे वाह, ये देखो क्या है, ये तो बच्चों रैबिट है। वाह, ये देखो हमें रैबिट मिल गया। चलो चलो इस रैबिट को भी हम यहाँ पे रखते हैं। वाह, ये देखो हमने कितने सारे टॉसों को ढूंढ लिया। चलो एक एक करके हम इन सारे टॉसों को इनके घर भेज देते हैं बच्चों। चलो चलो रैबिट को हम इसमें बिठा देते हैं। वाह, चलो चलो ट्रैक्टर ट्रॉली तुम चले जाओ। 1 2 3। अरे ये देखो ट्रैक्टर ट्रॉली तो बच्चों पलट गया और रैबिट भी गिर गया। चलो चलो अब देखते हैं क्या है। ये देखो फनी रेसिंग कार, इसके आगे के व्हील कहाँ चला गया बच्चों। चलो चलो इसको भी भेज देते हैं। वाह, ये देखो ये तो बच्चों ट्रैक्टर ट्रॉली के ऊपर चढ़ने जा रहा था। चलो चलो अब डायनासोर वाली कार की नंबर है। चलो चलो इसको भी भेज देते हैं। 1 2 3। ये देखो ये भी चला गया बच्चों। अब देखते क्या है। अरे ये देखो रेसिंग कार। चलो चलो रेसिंग कार को भी भेज देते हैं। 1 2 3। वाह, ये देखो रेसिंग कार भी चला गया हमारा। चलो चलो अब देखते क्या है। अरे ये देखो ट्रैक्टर ट्रॉली। चलो चलो ट्रैक्टर ट्रॉली को भी भेज देते हैं। 1 2 3। ये देखो ट्रैक्टर ट्रॉली भी चला गया बच्चों। अब देखते क्या है। अरे वाह, ये देखो क्या है। चलो चलो इसको इस पे बिठा देते हैं। ये तो बच्चों हमारा डक है। चलो चलो इसको भी भेज देते हैं। 1 2 3। ये देखो, अरे ओ नो बच्चों, ये देखो डक तो गिर गया। ये देखो ये सीधा भी हो गया। चलो चलो अब देखते क्या है। अरे ये देखो डॉगी। चलो चलो डॉगी को भी भेज देते हैं। चलो चलो डॉगी को भी भेज देते हैं। चलो चलो डॉगी तुम भी सिर्फ चले जाओ। ये देखो हमारे सारे व्हीकल्स कार चले गए हैं। चलो चलो बच्चों हम वीडियो के यहीं पे बंद करते हैं।